В камине छोटो टेबल पे कपड़ा मार। фотография твоя, горят воспоминания о тебе. मामा मामा मैं सेठ से बात करके इससे भी आपको कैसे बता रहा हूँ। ठीक है पैसे दे। Разбитая душа и все सेठ твои ये दाना लेना उसके लिए обещания. अम्मी को कुछ पैसे चाहिए थे, अगर थोड़ा एडवांस मिल जाता है। В एक तो तुम камине तीन все टाइम की खाना खा रहे हो, ऊपर से एडवांस मांग रहे हो। तेरे लिए काफी है। горят воспоминания о सुनो दीजिए, тебе. हाँ मुझे पसंद आया, बहुत अच्छी है, गिफ्ट करूँगा, बहुत अच्छा लगेगा। Разбитая नहीं दीजिए। и все हाँ यार